दोस्तों यहाँ पर ये बेचारी बूढ़ी औरत इस तरबूज को काटकर इसके अंदर शीशे को रखकर अपना चेहरा इसमें देख रही थी। लेकिन तभी एक घमंडी औरत इसके पास आती है। तभी वो उस गरीब औरत का मजाक उड़ाने लगती है। उससे कहती है, देखो मेरे पास कितना अच्छा शीशा है, तुम जैसे गरीब लोगों को इसकी छूने की भी औकात नहीं है। ये बात इस औरत के पति को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती। ये बात उसको बहुत बुरी लगती है। तभी वो जंगल में जाकर एक लकड़ी के ऊपर आईने को रखकर उसका एक तगड़ा सा नक्शा बनाने लगता है। तो एंड में इस आईने को देखकर आप लोगों को अपनी आंखों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं होगा। जब तक ये इस आईने को बना रहा है, तब तक अगर आप लोग भी अपने माता पिता से सच्चे दिल से प्यार करते हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। कमेंट बॉक्स में याद से आई लव यू मॉम डैड जरूर से लिख देना। दोस्तों एंड में आप देख सकते हैं कितना सुंदर शीशा बन के तैयार हो चुका है। एक लाइक तो बनता है।